जगू बेटा, हाँ हाँ मैं तो कर लेती हूँ, मैं करती हूँ, सारे से करती हूँ, 2-3 से करती हूँ, ऐसे नहीं कि खाली एक से करती हूँ, 2-3 से करती हूँ। गुड नाइट आंटी। मेरा असली नाम त्रिशा है और मैं अपने मम्मी के फ़ोन से कमेंट कर रहा हूँ। थैंक यू त्रिशा बेटा, थैंक यू। कोई नाम बुलवाओ, कोई नाम तो नहीं बोलेगा ये। डिस्को कुमार, आपके लाइफ से अर्निंग होता रहा है? हाँ हाँ हाँ, होता है होता है होता है। अनु, साउंड कम करो बाबू। होता है, मेरी लाइफ का ही ज्यादा है, सबसे मेरी ज्यादा इसी का ही है। अनु, पूरा साउंड कम करो। शीश मसाला, थैंक यू थैंक यू। बाबू सोना, ते सोना, मेरा राजा सोना, मामा सेल्फी ले रही है तुम्हारा। अच्छे लग रही हो तुम अच्छा लग रही हो, अच्छा लग रही हो। दीदी सुमन जी को एक कमेंट करने के लिए बोलिए। सुमन जी को, ठीक है बोलते हैं। हाँ बेटा, ये देखो डेजी भी आ गया है। सुमन जी आप है क्या? जग्गू अपने आप को देखता, हाँ अपने आप को देखता है, देखो देख रहा है। अब मस्त लग रहा है ऐसे देखने में, है ना सोना? देख लो, हाँ हाँ हाँ। जग्गू, तो मैं क्या करती हूँ, इसका सेल्फी भी ले लेती हूँ, फिर कम्युनिटी पोस्ट में डाल देती हूँ इसका सेल्फी। बाबू, ए जग्गू, आजा बेटा, आजा आजा आजा। खेल खेल खेल, अपना मुंह देख लो, मम्मा कर लो, मम्मा कर लो, ए हे कर लो। जब जग्गू बोलता है डेजी ईयर ऊपर करके उठ जाता है, हाँ उसको लगता है ना, भाग कर आ जाती है मेरे पास। उसको लगता है ना कि ये कौन अजीब सा प्राणी आ गया है, अब तो घर में मैं अकेला थी, ये कौन आ गया, है ना बेटा, ये कौन आ गया। हाँ जियो, फोन देखने लग जाता है, अच्छा अच्छा अच्छा, फोन देखने लग जाता है, बहुत अच्छा बहुत अच्छा। बाबू डेजी भी देख रहा है। जग्गू, हाँ डेजी भी देख रहा है।